श्रावण के आखिरी सोमवार को मेघराजा भी जमकर बरसे। वडोदरा शहर में सुबह से हो रही बारिश के चलते पूरा माहौल खुशनुमा हुआ। सुबह से हो रही बारिश से माहौल बेहद ही खुशनुमा हुआ है। सुबह से लगातार हो रही बारिश के बाद अब बारिश ने थोड़ा सा विराम लिया है, लेकिन बादलों से घिरे आसमान से शहर का पूरा वातावरण खुशनुमा हो गया है। लोग मौसम का मजा उठा रहे हैं और आज श्रावण का वैसे आखिरी सोमवार भी है, तो शिव के प्रिय महीने और आखिरी दिन सोमवार के तहत मेघराजा भी जमकर बरस लिए।